डियर फ्रेंड्स, नमस्कार। मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपके सामने यामाहा PSS F30 37 कीज पोर्टेबल मिनी कीबोर्ड सिस्टम का अनबॉक्सिंग कर रहा हूं। दोस्तों, ये मैंने अमेज़न से 3830 रुपये का परचेज किया था। ये इसका बॉक्स है, इसके ऊपर ये सारे फंक्शन लिखे हुए हैं। इसमें सभी के की नंबर डले हुए हैं और इसमें क्या क्या चीज़ें हैं ये आप देख रहे हो। ये इसके फंक्शन वगैरह हैं, बटन वगैरह हैं इसके। ये डिस्प्ले है और ये स्पीकर है। दोस्तों, इसमें 120 वॉइसेस हैं। चलिए अब इसको अपन अनबॉक्सिंग करते हैं। पैकिंग ठीक ठाक है, इसकी बॉक्स देखने में अच्छा लग रहा है और इसमें जो भी फैसिलिटी हैं इस सिस्टम में वो सारी बॉक्स के ऊपर भी दी हुई हैं। बाकी इसको खोलते हैं, देखते हैं इसमें क्या क्या चीज़ निकलती है। ये अपने इसका इंस्ट्रूमेंट निकाल लिया पूरा। अब देखते हैं इसमें और क्या चीज़ें हैं साथ में। इस डिब्बे में और कुछ नहीं है इसके अलावा। इसको अपन रखते हैं एक साइड में। अब देखते हैं कीबोर्ड में क्या है, किस तरह से इसके फंक्शन है। ये इसके ऊपर पैकिंग भी सही है। दोस्तों, अब सबसे पहले अपन इसके बुकलेट वगैरह इनको देखते हैं, इसके साथ में क्या क्या चीज़ आई हैं। ये अपने पन्नी का रैप खोल लिया और इसमें देखते हैं क्या पत्रावली वगैरह आई हुई हैं इसके साथ में। इसके साथ में एक ये बुकलेट है जो कि कीबोर्ड्स के संबंधित इसमें सारी जानकारी दी हुई है, फंक्शन वगैरह दी हुई है। दोस्तों, कीबोर्ड से संबंधित इसमें सारी जानकारी है। अगर किसी भी चीज़ में कोई परेशानी आ रही हो तो आप इसमें से रीडिंग करके इसका सुझाव ढूंढ सकते हैं। इस बुकलेट के लास्ट सेकंड पेज पर कस्टमर सर्विस सेंटर का एड्रेस व टेलीफोन नंबर भी दिया हुआ है। चलिए अब अपन दूसरी पन्नी वाली रैप खोलते हैं, देखते हैं इसके USB चार्जिंग केबल कितनी लंबी है। ये लगभग 2.5 फुट के लगभग होनी चाहिए। ये करीबन 2.5 फुट की होगी, जो कि आप देख रहे हैं काफ़ी बड़ी है। पर दोस्तों, ये C टाइप की USB चार्जिंग केबल नहीं है, सिंपल है। अब अपन दूसरा पैकेट देखते हैं। ये वारंटी कार्ड है, यामाहा म्यूजिक इंडिया प्राइवेट लिमिटेड, इसका एड्रेस दिया हुआ है। ये जो कि इसके ऊपर लिखा हुआ है 1 साल की वारंटी है। बैक साइड में इसका सर्विस सपोर्ट एड्रेस वगैरह दिया हुआ है, यामाहा म्यूजिक सर्विस सेंटर। ईमेल आईडी भी दिया हुआ है। नेक्स्ट पेपर इसका बिल है जो अमेज़न से मंगवाया था, ऑर्डर करा था उससे ही। इसके ऊपर एड्रेस वगैरह दिया हुआ है, इसमें कितने का आइटम आया था, रेट लिखा है 3830 रुपये इसका बिलिंग प्राइस है, जो कि आप देख रहे हैं। अब नेक्स्ट पेपर देखते हैं। ये नेक्स्ट पेपर है ऑनलाइन मेंबर प्रोडक्ट रजिस्ट्रेशन। इसमें बारकोड दिया हुआ है कंपनी का और ये
इसको कंप्यूटर के थ्रू इसमें डालना है ऑनलाइन, और नीचे सीरियल नंबर डालना है प्रोडक्ट का। इस तरह से अपन ऑनलाइन मेंबर बन सकते हैं। अब चलिए अपन मुख्य प्रोडक्ट को खोलते हैं। ये अपने पन्नी रैप उतारी इसकी, इसको अपन अलग साइड से रख देते हैं पन्नी को। अब दोस्तों इसके बारे में आपको थोड़ा बहुत जो बताने लायक है शॉर्टकट, नहीं तो लंबी वीडियो हो जाएगी बॉस, बताते हैं आपको। ये स्पीकर है, ऊपर डिस्प्ले है, 30 प्रकार की 30 यानी सॉन्ग स्टाइल वॉइस 30 प्रकार की इसमें लिखी हुई है, और सिस्टम में भी है। इंडियन म्यूजिक जो है वो 10 प्रकार का दिया हुआ है, जो कि सिस्टम में दर्शाया हुआ है। अब इसके पीछे की साइड में चलते हैं, जिसमें कि सेल से भी ये सिस्टम चलता है, यानी इसमें 3 पेंसिल साइज के इसमें सेल डलते हैं। इसका ढक्कन बंद करते हैं, और इसका ये नंबर दिया हुआ है, बार कोड लगा हुआ है। तथा कंपनी की यामा कंपनी का मोनोग्राम दिया हुआ है इसमें। अब इसके बैक साइड में ऊपर की तरफ चलते हैं, पीछे की तरफ। ये जो पॉइंट है वो ईयरफोन का है। ये जो साइड में है ये यूएसबी चार्ज केबल के लिए, इसको चालू करने के लिए पॉइंट है। यूएसबी केबल इसको यहाँ लगा के, और पावर बैंक से अपन अटैचमेंट इसको करेंगे। ये यूएसबी पावर बैंक से कनेक्ट कर दी है। अब इसमें पावर सप्लाई इसमें चालू हो गई है। इसका जो ऊपर का बड़ा वाला बटन है इसको दबा के रखेंगे इसे चालू करने के लिए। ये मैंने दबा दिया, और इधर डिस्प्ले आ गई साइड से राइट हैंड की तरफ, और ये सिस्टम अपना कनेक्ट हो गया। ये जो ऊपर कीबोर्ड्स हैं इसके सारे सॉन्ग स्टाइल्स वगैरह, इंडियन म्यूजिक वगैरह 37 कीज हैं इसमें। यामा के इस कीबोर्ड में ये सिस्टम बहुत अच्छा है, सस्टेन वाला, जो कि फंक्शन की को दबा के सस्टेन वाला बटन दबा के इसमें जो साउंड आएगी, आवाज आएगी, गूंजती हुई आएगी, काफी देर तक आएगी। ये बड़ा प्यारा सिस्टम है, और ये ज्यादातर महंगे सेटों में आता है, महंगे सिस्टमों में आता है। ये एक छोटे रूप का सिस्टम है, जो कि सीखने के पर्पस से बहुत ही अच्छा है। कितनी प्यारी आवाज आ रही है, इसकी साउंड बहुत अच्छी है, जो कि आप सुन ही रहे होंगे आप। ये जो की है अप एंड डाउन की है, वॉल्यूम, यानी 15 नंबर तक इसकी वॉल्यूम हाईएस्ट है। ऊपर वाला बटन दबाएंगे तो ज़्यादा आएगी आवाज़, बढ़ेगी वॉल्यूम, नीचे वाले में कम होगी।
इन सभी कीयों का कोई ना कोई फंक्शन है इनमें। एक एक की के लिए मैं अगर आपको बताऊंगा तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, इसलिए मैं शॉर्टकट इशारे से बता रहा हूं आपको। ये वॉल्यूम डाउन का है, ये वॉल्यूम हाईएस्ट का है 15। कितनी प्यारी आवाज़ इसकी है जो कि आप सुन ही रहे हैं। दोस्तों, ये ज़्यादा कोई महंगा सिस्टम नहीं है और ये बहुत ही प्यारा सिस्टम है जो कि मेरे को तो बहुत अच्छा लगा। मैं भी इसको आपको लेने के लिए सजेस्ट करता हूं, और जैसी आपकी इच्छा। दोस्तों, ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, ये मैंने खुद परचेज किया है, इसलिए मैं अनबॉक्सिंग करके आपको दिखा रहा हूँ। सीखने के पर्पज से बहुत ही अच्छा इंस्ट्रूमेंट है ये, बच्चों के लिए, महिलाओं के लिए, सबके लिए ही बहुत अच्छा है। आपको मेरी वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करें तथा लाइक करें तथा सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो। थैंक यू वेरी वेरी मच।